अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल मिसेस नवाज़ किचन। आप सब कैसे फ्रेंड? आई होप यू आर डूइंग वेरी वेल। तो ये देखिए फ्रेंड, आज हमने घर पर बना करके तैयार किया है चिकन आलू का सालन, जो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही कम चीज़ों में और बहुत ही कम टाइम में हम इसे बना सकते हैं। और इसे आप प्लेन राइस के साथ ट्राई कर सकते हैं, इसे आप बटर नान के साथ भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन बनता है। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन प्रेस करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने 1 kg चिकन लिया हुआ है, जिसे अच्छी तरह से हमने क्लीन कर लिया है और पीसेस थोड़े बड़े साइज़ में रखा हुआ है। ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसे वॉश कर लिया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले में 1 टेबलस्पून भरकर हमने सॉल्ट लिया हुआ है, 1 टेबलस्पून भरकर हमने ये रेड चिली, कश्मीरी रेड चिली है जो तीखा कम होता है, और ये तीखा वाला है जिससे मैंने ½ टीस्पून ऐड किया है। आप चाहे तो स्पाइस अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले। ½ टीस्पून टर्मरिक मैंने यहाँ पे धनिया हल्दी पाउडर यूज़ किया, ½ टीस्पून धनिया पाउडर है और ½ टीस्पून यहाँ पर गरम मसाला पाउडर है। और ये देखिए 2 टेबलस्पून यहाँ पर मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया हुआ है। इन्हें अच्छे तरह से, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से मैंने हाथ को वॉश कर लिया है। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम रख देंगे। इसे ज़रूरी नहीं है 2-4 घंटे रखने के लिए। ये देखिए फ्रेंड, तो यहाँ पर हमने 1 किलो आलू लिया हुआ है। आलू को अच्छी तरह से हमने वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हम खाने वाला जाफ़रान यूज़ करेंगे, 2 से 3 पिंच, और ½ टीस्पून सॉल्ट इसमें ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद बहुत अच्छे तरीके से इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सॉल्ट से भी पानी निकलना शुरू हो चुका है। तो यहाँ हमने 2 बड़े साइज़ का प्याज और 2 छोटे साइज़ का प्याज लिया हुआ, 2 टमाटर। तो 1 प्याज बड़े साइज़ का और 1 मीडियम साइज़ का जो प्याज है उसे हम क्या करेंगे, इस तरह से हम कट कर लेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। ये देखिए, क्योंकि अक्सर काफ़ी लोगों को शिकायत होता है कि उनके चिकन में हमेशा प्याज ऊपर में तैरता रहता है, तो इस चीज़ का शिकायत आपको नहीं मिलेगा इंशाल्लाह इस चिकन बनाने के बाद। ये देखिए हम इसे चॉप कट कर लेंगे। तो चलिए, हमारा प्याज जो है बहुत अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं, स्लाइस मैंने इसे चॉप कर लिया। बहुत ज़्यादा आपको मोटा नहीं करना, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं। और दूसरे प्याज को हमने ऐसे रफली चॉप करके इसे हमने ग्राइंड कर लिया। टमाटर को भी इस तरह से पेस्ट बना लिया। तो ये देखिए टमाटर और ऑनियन का पेस्ट हमारा बन चुका है। आप चाहें तो एक साथ भी पीस सकते हैं। मेरा मिक्सी का जार थोड़ा छोटा साइज़ में, इसलिए मैंने दो टाइम पर पीसा है। तो यहाँ देखिए एक पॉट मैंने रखा हुआ, पॉट में हमें ½ कप यहाँ पर हमने ऑयल यूज़ किया। ऑयल भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए ऑयल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा, हमने जो आलू को मैरिनेशन किया था जाफ़रान के साथ, उसे हम क्या करेंगे, इस तरह से फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ओवर फ्राई नहीं करना है, क्योंकि इसे हमें चिकन के साथ ही पकाना है। तो इसे हल्का सा गोल्डन हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे धीरे धीरे। तो ये देखिए उलट पलट कर हमें हाई फ्लेम पर इसे भून लेना है आलू को। बस थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए आलू का तो इसे हम धीरे धीरे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो यहाँ देखिए आलू हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसी ऑयल में हम मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे 5 मैंने छोटा इलायची, 5 मैंने लौंग, 2 से 3 दालचीनी, और यहाँ पर ब्लैक पेपर मैंने 6 से 7 लिया हुआ, 2 तेज पत्ता है। तो इसमें हम ऐड कर देंगे। ऑयल बिल्कुल गर्म होना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, आप फ्लेम लो ना करें। तो इस गर्म ऑयल में हमें इसे डालकर खुशबू आने तक थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेते हैं। आप देखेंगे गर्म ऑयल में जैसे ही आप डालेंगे तो इसमें खुशबू भी ऐसे भी आना शुरू हो जाता है। तो अब हमें क्या करना है, प्याज को पूरा ऐड कर देना। ऐड करके बहुत अच्छे तरीके से प्याज को हमें गोल्डन फ्राई करना। और यहाँ पर मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ, प्याज को कभी भी आप हल्का फ्राई ना करें, अब बहुत ज़्यादा ओवर फ्राई नहीं करें। अगर ज़्यादा ओवर फ्राई करेंगे तो आपका चिकन का जो कलर है वो बहुत डार्क हो जाएगा। और अगर आप इसे कम फ्राई करेंगे, थोड़ा कच्चापन रखेंगे, तो चिकन में हमेशा क्या है ना, प्याज चिकन या बीफ में हमेशा देखेंगे प्याज तैरते हुए रहता है। तो चिकन को भी हमने ऐड कर दिया बहुत अच्छे तरीके से। चिकन को हमने 2 से 4 मिनट तक भून लिया। इसमें हमने जो टमाटर और ये प्याज का जो पेस्ट रखा हुआ था उसे हम ऐड करके बहुत अच्छे तरीके से इसे भून लेंगे। इसे तब तक भूनें जब तक कि चिकन का कलर ना चेंज हो जाए और ऑयल हमारा चिकन से निकलना शुरू ना हो जाए। अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। आलू ऐड करके बहुत अच्छे तरीके से आलू को भी हम 5 से 7 मिनट तक इस तरह से हाई फ्लेम पर भून लेंगे। ये देखिए तब तक कि जब तक हमारा आलू और चिकन जो है बहुत अच्छे तरीके से उसका कलर चेंज नहीं हो जाए थोड़ा। तो अब हम इसमें 1 लीटर पानी यूज़ करेंगे। आप पानी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लें, पर ये चिकन सालन है तो अगर इसमें पानी हम ज़्यादा भी ऐड करते हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें सालन को थोड़ा लिक्विडी बनाना है। तो अब देखिए यहाँ पर 1 टेबलस्पून हम फिर से सॉल्ट ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इतना सॉल्ट हमारे लिए इनफ है। तो ठीक है फ्रेंड, तो ये देखिए अच्छी तरह से आप मिक्स कर दें। मिक्स करके इसे हम एक उबाल आने तक वेट करेंगे। 2 से 4 मैंने यहाँ पर ग्रीन चिली भी इसमें ऐड कर दिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करें वरना स्किप कर दें। तो अब इसमें उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर
हाई टू मीडियम फ्लेम पर डाल दें आप। ये देखिए इसे अच्छे तरीके से सालन को हम चला लेते हैं। तो आलू को मैं चेक करती हूँ, थोड़ा सा ये अच्छे तरीके से नहीं गला है, थोड़ा सा टाइट है। तो इसे मैं क्या करूँगी, 5 से 10 मिनट के लिए फिर से मैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे ढक करके छोड़ दूँगी। अच्छे तरीके से आप पहले मिक्स कर लें। तो 4 से 5 मिनट के बाद ये देखिए हमारा सालन जो है माशाल्लाह ऑलमोस्ट रेडी है। बस हमें इसे प्लेटिंग करना। तो अब प्लेटिंग के पहले ये देखिए आलू भी हमारा गल चुका है। तो अब इसमें हाफ़ टी स्पून मैं गरम मसाला ऐड करूँगी। ये देखिए ये खुशबू के लिए, और आप चाहें तो 1 से 2 ड्रॉप इसमें आप रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं और मीठा अतर भी डाल सकते हैं। उसमें बहुत ही अच्छा खुशबू बन करके तैयार होता है। तो चलिए हम प्लेटिंग करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड हमारा सालन जो है बहुत ही अच्छे तरीके से बन चुका है। इसे मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। माशाल्लाह आप अगर ट्राई करेंगे अपने घर पर तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे आप प्लेन राइस से भी खा सकते हैं, आप इसे खुश्का पुलाव से भी खा सकते हैं। और मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके लिए खुश्का पुलाव की रेसिपी भी लेकर आऊँगी। देखिए बहुत ही बेहतरीन लग रहा है। आप इसमें शुरुआ जो है उसे लिक्विड ही रखें, क्योंकि इसका शुरुआ ही सबसे ज़्यादा टेस्टी होता है। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही बेहतरीन। इसका आलू भी परफेक्ट गल के तैयार हो जाता है। ये अंदर से बिल्कुल अंदर से भी सॉफ्ट रहता है। तो ये देखिए हमारा सालन जो है मैंने इसे सर्व कर लिया है। अब फ्रेंड ये देखिए, तो ठीक है फ्रेंड, ये देखिए हमारा सालन जो है माशाल्लाह से बिल्कुल तैयार है। इसे तो मैं तो ट्राई करने वाली हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन प्रेस करें और मेरे इस रेसिपी को अपने घर पर बना करके ट्राई करें। बहुत ही ईजी प्रोसेस है फ्रेंड। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। फिर से कह रही हूँ आप मुझे कमेंट करें, क्योंकि आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड, अब वीडियो को पूरा वॉच करें। फिर मिलती हूँ नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।